Okay, so welcome to this video, guys. Today we are bringing you the 4.6 lakh ultimate gaming PC RTX 4090 and 7950X 3D. Hey. I get the bag and I gotta flip it. Shorty all on me, I tell her she tripping. I get the top, you know that I'm dipping. Fuck all the bullshit, I just want the millions. Hey, hey. Say fuck all the bullshit, I just want the millions. Hey, hey. Shorty on me, she keep feeling my body. Thought it was a dick, she grabbing her tummy. Dick in her gut, she calling me Poppy. Spanish mommy shaking ass in a party. Yeah, she a freak. 7950X 3D 16 core 32 thread का CPU है, which is a behemoth. ऊपर से 3D Vcache technology इन्होंने 7950X में डाल दी है, which boosts the gaming performance of 7950X. TSMC का 5 nanometer FinFET process पे बेस है and 5.7 GHz तक की इसकी boost clocks हैं. Performance इसकी gaming में ज्यादा ही होने वाली है. When it comes to the base clock, 4.2 GHz की इसकी base clock है and L3 कैशे इसका 128 MB का कैशे है. 16 के 16 तुम्हें पावरफुल कोर्स मिलते हैं, बट हीटिंग के मामले में तुम्हें इसमें 360 mm 420 mm या लिक्विड कूल कुछ ना कुछ एक्सट्रीम लिक्विड कूलिंग तो लगानी ही पड़ेगी, बिकॉज इसका TJ मैक्स टेम्परेचर जो है वो है 89 डिग्रीज, दैट इज 90 डिग्री से ऊपर जाते इट विल स्टार्ट टू थर्मल थ्रॉटल. ओके, नाउ कमिंग ओवर टू द मदरबोर्ड, हमने चूज किया है X670E Ace फ्रॉम MSI की A सीरीज तुम्हें पता ही है, इट इज अ फ्लैगशिप सीरीज. इसके VRMs are good enough to even handle the power delivery of 7950X 7950X 3D and latest Wi-Fi 6E Bluetooth 5.4 सारे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं. PCI 5 मदरबोर्ड है एंड X670E चिप होने के वजह से इसमें तुम्हें PCI लेन ज्यादा मिलता है एज कम्पेयर टू B650. ऑल्सो टॉकिंग अबाउट कितने M.2 स्लॉट से तुम्हें 4 M.2 स्लॉट्स मिल जाते हैं टू पुट योर SSDs इन. और क्या बात करें, खत्म हो गया भाई. क्या रैम की बात कर लेते हैं. GSkill Z5 32x2 6000 MHz. तो हमारे केस में it was running at 6000 MHz because we are running it in dual channel. So that is not going to be an issue and total 64 GB of RAM है. 4K में तुम कोई भी गेम खेल लो, 64 GB RAM is overkill. Also अगर तुम्हें After Effects या Premiere Pro या कोई भी वर्कफ्लो ऐसा एडिटिंग वर्कफ्लो या 3D VFX वर्कफ्लो चाहिए तो 64 GB of RAM is sufficient enough. ओके, ग्राफिक कार्ड की बात कर लेते हैं. एज यू कैन सी इन द B-roll वी हैव यूज्ड द RTX 4090. RTX 4090 के प्राइसेस अभी बहुत स्काई रॉकेट हो गए हैं, तो इफ यू लुकिंग फॉर समथिंग बजटेड जो तुम्हें 4K में स्टिल परफॉर्मेंस दे दे तो यू कैन चेक आउट द लेटेस्ट 4080 सुपर दैट इज अवेलेबल विद SMC इंटरनेशनल. विल पिन इट इन द कमेंट्स एंड राइट हियर एज वेल. तो 4090 की बात कर लेते हैं. 4090 इज नॉट अ गेमर कार्ड एट ऑल. जब से US ने बैन लगाया है चाइना पे एंड एक्सपोर्ट पे 4090 के, जब से इसके प्राइसेस टच होना चालू हो गए 2 लाख 10,000 2 लाख 30,000 तक भी. अगर हम बात करें इसके बूस्ट क्लॉक्स की तो 2.64 GHz तक ये कार्ड बूस्ट होता है एंड CUDA कोर्स की बात करें तो 16,384 CUDA कोर्स है. तो 4K में परफॉर्मेंस जो 7900 XTX भी देता है उससे भी 2-3 लेवल ऊपर ही है इसकी परफॉर्मेंस. इंडस्ट्री में अब तक कोई कार्ड लॉन्च नहीं हुआ है जो 4K में या 8K में इस लेवल की गेमिंग तुम्हें करा देगा. बेंचमार्क्स विल पुट ऑन द स्क्रीन, बट अभी बात कर लेते हैं इसकी पावर ड्रॉ की. 480 वॉट्स ड्रॉ कर लेगा गेमिंग मोड में. अगर तुम इसका GPU स्ट्रेस टेस्ट चलाओगे तो इट कैन इवन ड्रॉ स्पाइक्स अप टू 600 वॉट्स. इसी के लिए इसका 16 पिन का एनवीडिया ने जो कनेक्टर बनाया है विच इज द 16 पिन into 1 कनेक्टर एंड ATX 3.0 PCI 5 स्टैंडर्ड जो नया है उसके लिए इसमें वो कनेक्टर है. कमिंग ओवर टू द मेमोरी बस, 384 बिट की मेमोरी बस है एंड 21 Gbps इफेक्टिव मेमोरी स्पीड्स है. इज गोना बी द बेस्ट यू कैन गेट. तो बेंचमार्क्स हम आपको दिखा देंगे. देयर विल बी 4K एंड 1440p बेंचमार्क्स. एज यू कैन सी द बेंचमार्क्स विल बी राइट हियर. ओके, सो जैसा कि तुमने बेंचमार्क्स देखे होंगे, दिस PC बिल्ड इज परफॉर्मिंग as it should. पावर सप्लाई की बात कर लेते हैं. हमने यूज करी है C1200 from NZXT. It is 80+ गोल्ड सर्टिफाइड पावर सप्लाई एंड 1200 वॉट्स इस बिल्ड के लिए इनफ होने वाला है. 10 years की वारंटी के साथ आता है NZXT जैसे ब्रांड की तरफ से. इट इज अ प्रीटी गुड ओवरऑल पावर सप्लाई अकॉर्डिंग टू अस. कैबिनेट की बात कर लेते हैं. कैबिनेट वी हैव यूज्ड इज द 7000X from Corsair. That is the 7000X RGB variant. As compared to the Lianli O11 Evo XL, ये उससे भी थोड़ा बड़ा ही केस है एंड द कॉस्टिंग ऑफ दिस केस, दिस कॉस्ट अपवर्ड्स ऑफ 32 to 34,000. सो फ्रंट में तुम्हें मिल जाते हैं 3 140 mm के फैंस एंड टॉप पे हमने माउंट किया है Corsair का H170i which is the LCD वेरिएंट. तो उसमें 120 mm के 3 फैंस हैं. पीछे तुम्हें मिल जाता है 140 mm का एक फैन माउंटेड. सो इट इज अ वेरी स्टैंडर्ड लेआउट एंड IQ की स्मार्ट लाइटिंग कंट्रोल का सपोर्ट मिलता है. तो Corsair का IQ सॉफ्टवेयर इज वेरी सॉर्टेड. इसमें हमने यूज किया है कूलर भी Corsair का एंड केस भी Corsair का है. सो द लाइटिंग विच सिंक्स वेरी वेल विद द बिल्ड. अगर हम बात करें SSDs की तो तुम 3
2.5 इंच की SSDs लगा सकते हो which are the SATA SSDs। एंड अगर हम बात करें हार्ड ड्राइव की तो तुम 6 up to 6 हार्ड ड्राइव्स यू कैन माउंट which are 3.5 inches like a normal hard drive standard। अगर हम बात करें इसके फ्रंट पैनल IO की तो इसमें मिलता है तुम्हें पावर बटन एंड 4 USB 3.0 पोर्ट्स एंड 1 USB 3.1 टाइप C पोर्ट और हेडफोन माइक कॉम्बो जैक मिलता है। कूलर की बात करें तो हमने यूज किया 420 mm का Corsair की तरफ से आने वाला H170i Elite LCD। इस द Corsair's लेटेस्ट सीरीज जो कि सपोर्ट करता है ऑन पंप डिस्प्ले तुम्हें मिलता है जिसमें तुम जिफ्स लगा सकते हो, कैन कस्टमाइजर टेम्परेचर्स देख सकते हो, वीडियो चला सकते हो। अगर हम इसके फैंस की बात करें दर हाई RPM बट इसमें एक मोड आता है which is low noise and even 0 RPM मोड। Noise levels are kept in pretty good condition। Okay, अगर हम बात करें SSD की, SSD we have used is from Corsair again MP600 Pro NH which is a Gen 4 PCI 4 standard SSD NVMe SSD है। इसमें तुम्हें मिलती है 7000 read and 6500 write। So also मॉनिटर की बात कर लेते हैं। इस PC बिल्ड में मॉनिटर भी इंक्लूडेड है, that is the Samsung G7। It is a 4K IPS 144 Hz है। That was it for this build guys। अगर तुम्हें ऐसे अल्टीमेट बिल्ड्स देखने हैं तो सब्सक्राइब टू दिस चैनल, और अगर तुम्हें ऐसे ही पीसीज चाहिए तो यू कैन विजिट अस ऑन smcinternational.in। यहाँ नंबर्स फ्लैश हो जाएंगे मेरे सेल्स टीम के। यू कैन कॉन्टैक्ट द सेल्स टीम फॉर एनी इंक्वायरीज यू हैव कंपोनेंट और वेदर इट इज पीसी रिलेटेड। तुम्हारा जो भी वर्क फ्लो, जो भी बजट है, वी विल कन्फिगर इट। मेक श्योर यू लाइक एंड कॉमेंट योर ओपिनियंस ऑन द सेम। थैंक्स फॉर वॉचिंग इन।